يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگار امت احمد نبی دوستار چار یارم تابع اولاد علی مذہب حنفیہ دار ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ اور ہجر میں ہائے ہائے گل کام ہے ان کے ذکر سے یوں ہوا یا یوں بس اتنی سی بات کرنی ہے کہ سلام اس پر کہ جس کے نام لیوا ہر زمانے میں سلام اس پر کہ جس کے نام لیوا ہر زمانے میں آپ جہاں بیٹھے ہیں نا اور جس حال میں بیٹھے ہیں اور جس سردی میں بیٹھے ہیں اس کا جواب پوری دنیا کے پاس نہیں ہے اور پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں ایسے دبک کے بیٹھی ہیں جیسے بلی کو دیکھ کر کبوتر نوکر میں لگتا ہے اور ہر ظالم کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر لبیک والے ہر میدان میں کھڑے ہیں اور سردی بھی اپنے پورے عروجوں پر ہے اور حالات کی جناب سارے معاملات ہیں لیکن یہ کہہ رہے ہیں ہمارے جناب لبیک والے سارے حضور کے غلام کہ ستمگر ذرا ہنر آزمائے اور سردی کو بھی کہہ رہے ہیں اور حالات کو بھی کہہ رہے ہیں اور ہر ظالم کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کر رہے ہیں اس وقت جس تنجوہی سے آپ بیٹھے ہوئے ہیں میں تو صرف آپ کو سلام عقیدت پیش کرنے آیا ہوں کہ جس وقت پاکستان کے بڑے بڑے پھنے خان اور یہ وہ سارے وہ لوگ بیٹھے ہیں جو نہ بریانی کے ڈبے پر آئے ہیں نہ قیمے کے نان پر آئے ہیں یہ محمد عربی کے نام پر آئے ہیں یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 اور سلام اس پر کہ جس کے نام لیوا ہر زمانے میں سلام اس پر کہ جس کے نام لیوا ہر زمانے میں بڑھا دیتے ہیں ٹکڑا سر فروشی کے فسانے میں میں سادات شاہوالا شریف سارے میرے سروں کے تاج ہیں اور جناب ہمارے شاہ صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں سارے قائدین وہ مفتی صاحب بھی بیٹھے ہیں قبلہ علامہ صاحب بھی بیٹھے ہیں سارے قائدین بیٹھے ہیں ان کے دین کا پرچم ایسے اٹھا کر رکھنا ہے اور ایک ہی بات کرنی ہے مر جائیں گے ظالم کی حمایت نہ کریں گے ہاں اور انشاءاللہ اور رہی بات کہ اس ہاتھ میں بھی لبیک والے جس کو جب ضرورت نہیں ہو رہی کسی کو جب وہ میدان میں آ کر باہر 10 بندے اکٹھے کر کے کوئی جلسہ کرے کوئی ریلی کرے اس وقت بھی لبیک والے ستمگری کی جناب انتہا ہوئی پڑی ہے اور لوگ کہتے ہیں جی اس وقت تو گھروں سے باہر نکلنے کا ٹائم نہیں ہے اور لبیک والے آ کر جناب میدانوں میں جناب روڈوں پر اور جناب پارکوں میں اور جناب جلسہ گاہوں کو سجا کر بیٹھے ہیں تو پوچھا جا رہا ہے یہ کیا بات ہے میں نے کہا ہماری لائن سیدھی ہے ہم اس لائن میں سے ہیں جنہوں نے پھانسی گھاٹ دیکھ کر گھبرائے نہیں بلکہ کہا کوئی گل باقی رہے گا لے چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا یا رسول اللہ اور اس وقت ڈرامے بازیاں پورے پاکستان میں ہوں گی کہ فلاں کو روکا جا رہا ہے فلاں کے بعد بات کی جا رہی ہے میں آپ کو حلفن کہتا ہوں اگر کسی بات سے ڈر ہے تو وہ ایک ہی بات ہے کہ الحضر آئین پیغمبر سے 100 بار انہوں نے کسی شاہ کو ڈر نہیں اے سارے انہوں نے ذرا خلیل کلامن اور نواز شریف آیا انہیں ممتاز قادری نے پھانسی لایا پھر جناب ختم نبوت کو ڈاکہ لگایا اور دوسرا تبدیلی والا آیا انہیں جناب آسیہ حسین کو نسائی گستاخ رسول پھر جناب ختم نبوت اور ناموں سے رسالت کے پروانے ہوتے ہیں جناب دن کی روشنی اور رات کے اندھیرے میں لبیک یا رسول اللہ کہہ دیا گولیاں چلائیاں اور سارے ظلم کی دن اے سارے امت ازمائے ہوئے وہ کہنے ایک گل دسو اے لبیک والے نوں کیویں قابو کرنا اور باقی انہوں نے سارے مٹھی چل انہوں نے سارے کوئی جناب کسی بھی نعرے ہوتے آئے وہ سارے انہوں نے مٹھی چلن کر کے
और जिस दिन चाबी मरोड़ दें, कोई जनाब लंदन जा पर एक लंदा और कोई जनाब अमरीका जा पर एक लंदा और जनाब कोई आसान कहता असी नाम से रिसालत की गल करते हैं और कहता नहीं साड़ी मईशत नहीं चलेगी। मैं कहा हूं तो जनाब अडियाला जेल मईशत के ढेर लगे पहले और तो जनाब पाकिस्तान के अंदर एक नहर निकलती दो तो शहर की जड़ी अडियाला जेल में जनाब चक्की के बढ़ावे खा के बाहर निकल गई। और दूसरा जनाब पाकिस्तान के जनाब मीनारे पाकिस्तान के साए दे विच आके कहना कहना जी मैं आया और मैं कौम वास्ते आया ते मेनू समझ नहीं आ रही मैं कित्थों शुरू करा। मैं कहा जलिया सी तैनू दस्सदिया सी कादे वास्ते बैठिया सी तैनू दस्सदिया जिहड़े कौम दे नाल खड़े आ करोना विच भी खड़े आ सैलाब विच भी खड़े आ महंगाई विच भी खड़े आ ज़ुल्म ते शदत विच खड़े आ बरबरीए विच बरबरीए विच भी खड़े आ सारे विच खड़े आ और सारे हालात विच खड़े हो के कहने आ कि हथकड़ी पा के भी लबैक खाली अज हथकड़ी पा के भी और यार साडा मुकाबला किवें दे नाल है जरा सोचो तो सही। ऐ शाह साहिबान बैठे ने साडे उम्मीदवारां बैठे इन्हां दा मुकाबला किवें दे नाल है जिहड़े आखदे ने हथकड़ी पा के भी हथकड़ी पा के भी थाने जा के भी परचा कटा के भी दहशतगर्दी दी दफा लवा के भी सर्दी च आ के भी गर्मियां विच निकल के भी बहारां विच निकल के भी खतां विच निकल के भी जेलां विच जा के भी काल कोठियां जा के भी और मुल्क मिलत के जड़े डाकू खड़े हिसाब ला लो वो की कर रहे ओ जनाब एक आंदा कहना मेरे समझ नहीं आ रही मैं कितों शुरू करा। ऐ साडे सफेद दाड़ियां वाले बुजुर्ग बैठे होने नौजवानों को नहीं पता होना। मैं कहा असीं तैनूं दस्सदे आं कर्ज उतारो मुल सवारो तो शुरू कर बुजुर्गों को याद होना मुमताज काजी नूं फांसी देण तों शुरू कर। कहिंदा कित्थों शुरू करा मैं कहा खानकाहां और मस्जिदां तों स्पीकर लवाउण तों शुरू कर। और कहिंदा कित्थों शुरू करा मैं कहा खतमे नबूवत ते डाका मारण तों शुरू कर। और कहिंदा कित्थों शुरू जो मैं गिरफ्तार होया मेरा झंडा थाने झंडा मैं इन्हें को लेना वापस मेरे हाथ में खत्मे नबूवत का झंडा सी बाबा जी सारिया गल अपनी जगह झंडा मेरे हाथ च तुसा सानू झंडा दिता नामू से रिसालत दा खत्मे नबूवत दा इस्लाम दा दीन दा हुजूर दे नां दा असी तां कुजा असी झंडा भी थले नहीं आण दिता ते जिन्हां दे कारकुनान इस लैवल ते होण ओ आखन जनाब ए लीडर हन और लीडर ओ नहीं होंदा। बाबा फरीद की आख्या उन्हें का काफिर है जड़ा यारी ला के आख्या हुण मेरी बस क्या
सिर से नहीं वफा ने मंगी एहो पीर फरीद का दस है। और जनाब दूजे पासे जब तुसी गल करोगे आखन के अकवामे मुत्तहिदा ते सा तकरीर नहीं कीती जी हां अकवामे मुत्तहिदा ते सा मैं जवाब दे जा रहा इस वास्ते के साडे कारकुनान कहणगे असी भी नामोस रिसालत दे चौकीदार हां। मैं कहा अच्छा जी अगे असी नामोस रिसालत ते तकरीर नहीं कीती अकवामे मुत्तहिदा च। मैं कहा हुजूर दी इज्जत दा मसला होवे ते नामोस रिसालत दी तकरीर होवे अकवामे मुत्तहिदा च ते जदों आई इक्तदार दी गल ते छावणियां वल वड़ेवे लैण गए सो भाई जे इक्तदार दा मसला आया सी ते जहाज भरना सी फवाद डब्बू नु नाल बिठाना सी असद उमर नु नाल बिठाना सी शाह महमूद नु नाल बिठाना सी एक तकरीर फिर जाके जनाब अकवामे मुत्तहिदा करनी सी भाई मेनू हुकूमत तो ला दिता गया हुजूर दी इज्जत दा मसला आवे अकवामे मुत्तहिदा तकरीर ते जे अपनी हुकूमत दा मसला आवे ते पाकिस्तान दी हर शय पूरी कर दित्ती जावे ते तू एक नु लाना हुकूमत नु करू तेरे नाम पे जा फिदा ना बस एक जा तो जहां फिदा अब तो जहां से भी नहीं जी भरा करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। तू अपनी हुकूमत नु रोण वास्ते इतना कुछ करण वास्ते तैयार है ते असी हुजूर दी इज्जत वास्ते अपना सारा कुछ करण वास्ते तैयार है। रसूल अल्लाह दा बै बंदा बै या रसूल अल्लाह दा बै बंदा बै या रसूल अल्लाह दा बै। और एक कहने तब्दीली आएगी इस्लाम से तब्दीली दा तसव्वुर नहीं। मैं कुरान तो साबित कर देना इस्लाम कहना जा अल हक वज़ाहत अल बातिल हक कादा ते बातिल जांदा ते असि इकबाल नु पुछदे इकबाल हक की है इकबाल कहना काहनो पापा ओ सुल्तानो अमीर बाहर यक नक्शेर सद नक्शेर की कहना ऐ जनाब सारी जनाब दुनिया कोई जनाब सरदार बन के वडेरा बन के अरबी बन के अजबी बन के कोई मालदार बन के जागीरदार बन के इबाद कहता पूरी जनाब दुनिया नु नचोड़ के खा रहा सन और कोई काहिन बन के पादरी बन के और एक इंसान सी लखा इसके शिकारी सन। इकबाल कहता फिर होया की कहता तामीने हक बहकदारा सपुर कहता इतनी देर में मेरे आका मौला सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया च आ गया तामीने हक बहकदारा सपुर बंदागारा मसनद खाका सपुर कहता हुजूर ने आके हबशी गुलामों नु काबे दी छत ते छाड़ दिया फिर एक आए जनाब असा जनाब तरक्की करनी और डार नु लिया रहे ते डालर थले आ रहा ना डार पकड़ा गया ना डालर पकड़ा गया दोवे शाम आसमान ते जाके लग गई डाल और डार और डालर। हाँ एक कोई शह इंसान को इज्जत दे सकती गरीब को भी इज्जत दे सकती और मस्कीन को भी इज्जत दे सकती और अमीर को भी लैंड रख सकती ओ हुजूर दा दीन है बस। वरना ऐसे बड़े बड़े दावेदार आए आके रोटी कपड़ा मकान रोटी भी गई दो वक्त दी कपड़े जड़े सन वो भी लाल है और जनाब मकान सन वो भी ढा दिते और जनाब किया जी असि गरीबा नाल खड़िया गरीबा नाल सिर्फ और सिर्फ खड़ा हो सकता तो हुजूर दा दीन खड़ा हो सकता और गरीब नु अगर कोई खड़ा कर सकता तो हुजूर दा दीन कर सकता। और क्यामत तक कोई दुनिया दा सबूत नहीं ला सकता कोई निजाम कैमोलिज्म फलाना सोशलिज्म लिबरलिज्म फलाना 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 नाम निहाल ये सारे जनाब निजाम नहीं ला सकते। अगर किसी इंसान को कोई इज्जत दे सकता तो हुजूर दा दीन दे सकता और तुसी और मैं हुजूर दे दीन नाल खड़े खड़े हैं भाई। और ये याद रखना एक कहने की है हर वेले नब्बे एक दिन आला हर वेले नब्बे एक दिन आला तुहानू नब्बे वाले नु काम ही कोई नहीं। मैं कह दना तन दस दिया एस राउती ने यूपी के बारे किताब लिखी ओ है यूरोपी मोरे उन्हें बड़ी कोशिश की थी हजरत सलाउद्दीन नजूमी के खिलाफ गल कर दी आखिर उस नतीजे ते पहुंचा भाई सलाउद्दीन नजूमी कभी भी फौजन कभी भी ताकत कभी भी असले कभी भी रिजर्व कभी भी जनाब साढ़े तो वध नहीं होया उन्हें क्या वध नहीं होया तो उन्होंने हरा क्यों नहीं सके तो फलस्तीन लै गए सी वो तो बैतुल मुकदस मुसलमानों जुमा पढ़ा गया वो सारा कुछ बैतुल मुकदस मुसलमानों के हवाले कर गया तुम उसको जनाब क्यों नहीं काबू कर सके उन्हें को पता की क्या उन्हें क्या एक गल है उन्हें क्या मुसलमानों की सफा होंगी सर त्रै चार पांच दस साढ़ी सफा होंगी सर सत्तर अस्सी सौ पंद्रह बीस चालीस पचास डबल और ट्रिपल होंगे सर उन्हें क्या फिर लड़ते सौ क्यों नहीं सलाउद्दीन अयूबी शिकस्त दे सके उन्हें क्या सिर्फ एक ही वजह उन्हें क्या एन जंग होती सी आर पार नजर आना शुरू हो जाता सी सानू लगता सी हुणे सलाउद्दीन अयूबी दी फौज नस जाएगी उन्हें क्या फौज चो नारा लगता सी नारा तकबीर उन्हें दे शहीद फौजी भी उठ के लड़ने शुरू कर देते जदो फैजाबाद वाला मामला होया ना वजीराबाद वाला एना दे सारे प्यो ने बुला लिया इन्होंने ए यूरोपी यूनियन सारे गुलामों के हुक्मरान गुलामों के इन्होंने प्यो ने बुला लिया क्या तो बैग वाले काबू नहीं आते उन्होंने क्या जी काबू करते हैं
इन्हां दे परचे भी कट दिया, इन्हां दे हकड़ियां भी लांदे आ, इन्हां दे जनाब सारा कुछ करदे आ। एक करदे की हन ए जनाब तुहाडे उहनां क्या जनाब ए बाहर निकलण दा सी, इन्हां दे हेलीकॉप्टरां तों जनाब गोलियां भी बरसांदे आ, शैल भी बरसांदे आ, तेजाब भी सुट्टदे आ, उहनां दा काबू क्यों नहीं आंदे? उहनां दा काबू सानू असीं फोर्सां भी ला देने आ, सारा कुछ गिरफ्तार करके जेलां च पा देने आ, फोर्स शटल लांदे आ, उहनां दा काबू क्यों नहीं आंदे? उहनां कहा जी एक लबैक दा नारा लगदा हर शै फटी होई परे चली जांदी। सारे मौत के डर को बढ़ के बड़े बड़े जागीरदार, बड़े बड़े सियासतदान, बड़े बड़े जनाब कौम की फलाह के नारे लाने वाले अंदर बढ़ के दस्ताने चाड़ के मुंह से छिके चाड़ के बह जान, ऐ सानू मौत आ जाएगी ते कौन मैदान च? भाई गरीबां दे घर जिन्हां दे चुल्हे मजदूरां दे बंद हो चुके सन, उन्हां दे घरां च राशन किसने दित्ता? अच्छा फिर जदों सैलाब आया ते सारे अपने अपने मजे कर रहे सन, कोई लंदन दे पिज़्ज़े खा रहे सी, कोई KFC ते मैकडोनल्ड खा रहे सी, ते जनाब पानी दे अंदर लब्बै जनाब कौम दे नाल कौन खड़ा सी? लब्बै सही सच्ची सच्ची गल दस्सा कौन खड़ा सी? ठीक है जी लबैक वाले, जदों महंगाई आई पेट्रोल इन्हें आसमान से पहुंचाया उदों कौम दे नाल कौन खड़ा सी? जदों खत्मे नबूवत का मसला आया ते जानां किसने दित्तियां? लबैक। जदों नामूसे रिसालत का मसला आया जेलां ते जानां किने दित्तियां? ते यार वोट दे हकदार हो सकदे ने, कोई गल तो होवे ना कोई सामने तान कि असीं कौम वास्ते इह कीता ते असीं अगे बिलकुल इहनां नूं वोट दिओ, इह तां लीडरां दे काबिल भी नहीं है झल्लिओ इस वास्ते के ए ए वोट दे काबिल हन, इन्हां तक कौम नूं वेच छड़िया, कश्मीर नूं लब्बैक वाले वेचिया, ए जिहड़े बैठे में वेचिया, ए जिहड़े सारे उत्ते बैठे असेंबली च मौजूद सन, मैनूं ऐ दसो नवाज शरीफ दी इज्जत दा मसला आया ते सारे रोडां उत्ते और सारे बार एक दूसरे दे गिरबान भी चल गए, इमरान खान दी इज्जत दा मसला आया ते सारे रोडां उत्ते, ते हुजूर दी इज्जत दा मसला आया ते कोई एक असेंबली मेंबर भी नहीं सी जिहड़ा करारदाद पास कर सकदा कि ए जनाब इस खंजीर नूं बाहर कढ़ो। ₹313 होके बदर च नहीं डके गए, भाई किस किस का वोट लबैक वास्ते? नहीं हजे हाथ हल्ले वन कोई है कसर? वोट किस किस का लबैक दा ते जान किसने हुजूर वास्ते रखी हुई? और चलिया वोट तो रह गया पीछे हुजूर दे गुलाम जाना देना या रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह लबैक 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 या रसूल अल्लाह। ए सिर्फ तहरीक लब्बै के पर्ची होवे या पर्चा होवे हुजूर दे नाम ते, सुनो गौर करो, ए सिर्फ तहरीक लब्बै के पर्ची होवे या पर्चा होवे सिर्फ हुजूर दे नाम ते, ते बाकी पर्ची वाले ते पर्चे वाले कोई रोंदे होया जा रहा कोई दाएं बाएं जा रहा, भाई इत्थे खलो जाओ हाथ बुलंद करो लब्बैक दे नारा ला, हाथ बुलंद लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक। जरा पैगाम जावे आदम ने कुफर तक और उनको मोहम्मद अरबी दे गुलाम, ये नगमा फसले गुलो लाला का नहीं पाबंद, बहारों की फसा ला इलाहा इल्लल्लाह। मैं तो आड़े को पूछना ते तुसा जवाब देना, मेरा माल भी लब्बैक वास्ते, मेरा माल भी, मेरी जान भी, मेरा वोट भी, मेरी सपोर्ट भी, नारा लाओ और हुजूर दा दीन आ के रहेगा। मैं इस्लामाबाद तो होके आया, हर शै पुठी होई पई, नहीं समझ आई तुहानू, हर शै पुठी होई पई, ए मंजर दस रहा कि मोहम्मद अरबी दा दीन आ रहा।
और ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਪੈਗਾਮ ਭੇਜੋ ਆਵਾਜ਼ ਜਨਾਬ ਜਨਾਬ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਬਦਮਾਸ਼ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਵੀ ਜਾਵੇ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਵਿੱਚ ਗੁੰਡੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਟਕਰਾਵੇ ਕਿ ਹੁਣ ਨਾ ਪੱਲਾ ਆਇਆ ਨਾ ਤੀਰ ਆਇਆ ਨਾ ਨੂਨ ਆਇਆ ਹੁਣ ਮੁਹੰਮਦ ਅਰਬੀ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਆਇਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ